बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, परिंदे दुनिया की खूबसूरत तरीन क्रीचर्स में से एक हैं। आप सोच रहे होंगे परिंदे भला किसी को कैसे नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के 10 सबसे खतरनाक परिंदों के बारे में बताएंगे। फैक्ट स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और साथ में खड़े बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपको इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस की अपडेट बर वक्त मिल सके। नंबर 10, रेड टेल हॉक्स। दोस्तों, बाज सबसे इंटेलिजेंट बर्ड्स में से एक माना जाता है। इन बाजों में सबसे डेंजरस रेड टेल हॉक्स होते हैं। इनकी टेल लंबी और रेड कलर की होती है। इस बाज के नाखून बहुत तेज होते हैं और ये इसको एज अ वेपन इस्तेमाल करते हैं। ये अपने एक पंजे से बड़े बड़े परिंदों को मौत के घाट उतार देते हैं। अगर आप इनके एरिया में जाने की कोशिश करें तो ये आप पर हर जगह से हमलावर होंगे। नॉर्दर्न अमेरिका में इनकी तादाद कसरत से पाई जाती है। नंबर 9, स्नोई ओल। दोस्तों, ये ओल बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। ये सबसे पहले स्ट्रेटजी बनाते हैं और फिर अपने टारगेट पर अटैक करते हैं। अगर ये आपके सामने आए तो आपको इससे होशियार जरूर रहना चाहिए, क्योंकि ये इंसानों पर सबसे पहले हेड पर अटैक करते हैं और फिर इसके बाद ये आंखों पर अटैक करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि ये इंटेलिजेंट होते हैं और ये जानते हैं कि इंसानों की सबसे कमजोर जगह कौन सी है। ये -50 डिग्री टेम्परेचर में भी रह सकते हैं। नंबर 8, लैम्बरगियर। लैम्बरगियर दुनिया के ओल्डेस्ट बर्ड्स में से एक है। ये वाहिद बर्ड है जो हड्डियों को खाना पसंद करता है। ये देखने में भी डेंजरस लगता है। दूसरे प्रेडेटर जब अपने शिकार को चीर फाड़ कर खा जाते हैं और जो हड्डियां रह जाती हैं, लैम्बरगियर इनको खाते हैं। इनकी सबसे डेंजरस बात यह है कि ये शिकार करते वक्त किसी शिकार को मारते नहीं है, बल्कि ये अपने शिकार को लेकर उड़ जाते हैं और ऊपर ऊंचाई से जाकर अपने शिकार को नीचे चट्टानों पर पटकते हैं, जिसकी वजह से शिकार की हड्डियां और गोश्त अलग अलग हो जाता है। ये जो पिक आप देख रहे हैं, ये बर्ड इस बच्चे के मरने के इंतजार में है कि जैसे ही ये बच्चा मरे ये इसको चीर पार कर खा जाए। ये फोटो केविन कार्टर ने ली थी, जिसे इस पिक पर अवार्ड भी मिले। लेकिन केविन कार्टर कुछ ही हफ्तों बाद डिप्रेशन की वजह से मर गए, क्योंकि उन्होंने इस बच्चे की मदद करने के बजाय इसकी फोटो ली थी। नंबर 7, पिटहुई। दोस्तों, ये खूबसूरत परिंदा न्यू गिनी के जंगल में पाया जाता है। ये क्यूट तो बहुत है, लेकिन ये दुनिया का वाहिद परिंदा है जिसमें जहर पाया जाता है। इसकी बॉडी में पावरफुल न्यूरोटॉक्सिन एजेंट होता है जिसका नाम बेटाचोटिक्सिन है। ये दुनिया में कहीं भी पाया जाने वाला सबसे खतरनाक जहर होता है। ये पॉइजन डॉट फ्रॉग में भी पाया जाता है। ये परिंदे जहर को अपनी बॉडी में प्रोड्यूस नहीं करते, बल्कि ये जो डाइट लेते हैं इसकी वजह से ये पॉइजन इनकी बॉडी में बनता है। नंबर 6, हैरिंगुल। दोस्तों, हैरिंगुल उड़ते हुए ऐसे दिखाई देगा जैसे कोई एंजल उड़ रहा है, लेकिन इसकी लुक को देखकर आप हरगिज धोखा ना खाइएगा। ये खतरनाक परिंदा ज्यादातर अपने घोंसले रेजिडेंशियल एरिया में बनाता है और जब इसको भूख लगती है तो ये लोगों के हुजूम पर हमला कर देता है। ये अपनी तेज धार वाली चूंच से काफी फायदा उठाता है। ये अमेजिंग बर्ड 26 इंच तक लंबा होता है। इसके पर 50 से 60 इंच तक वाइड हो जाते हैं। नंबर 5, म्यूट स्वान्स। दोस्तों, म्यूट स्वान्स दरियाओं, तालाबों और झीलों के आसपास रहते हैं। ये यूरोप के सबसे बड़े वाटर फ्लोज बर्ड में से एक हैं। इसकी क्यूटनेस की वजह से इंसान अक्सर इसके करीब जाने पर मजबूर हो जाते हैं। पार्क में जाने वाले लोग जब इसके करीब जाते हैं तो ये इन पर अटैक कर देता है। ये अपने अटैक के लिए 2.4 मीटर लंबे विंग्स का इस्तेमाल करता है। इसके ये विंग्स इतने पावरफुल होते हैं कि ये हड्डियां तक तोड़कर रख देते हैं। नंबर 4, ग्रेट नॉर्दर्न लोन। ग्रेट नॉर्दर्न लोन 25 से 40 इंच तक लंबे होते हैं। इनके विंग 60 इंच तक वाइड हो जाते हैं। इन बर्ड्स की सबसे खतरनाक फीचर्स इनकी चोंच होती है। तो ये ह्यूमंस के डरावने ख्वाब से कम नहीं होते। ये अपनी तलवार जैसी चोंच से सर पर या फिर गर्दन पर अटैक करते हैं। ये माइग्रेट भी करते हैं। ये गर्मियों में अमेरिका, कनाडा और ग्रीनलैंड की लेक्स में रहते हैं और जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं ये माइग्रेट करके पैसिफिक और अटलांटिक कोस्टलाइंस की तरफ चले जाते हैं। नंबर 3, पेरेग्रिन फाल्कन। दोस्तों, फाल्कन को दुनिया का सबसे शातिर क्रीचर में से एक माना जाता है। इसको स्काई का किंग भी बोला जाता है। ये अपनी हंटिंग स्किल की वजह से बकरियों तक का शिकार कर लेता है। छोटे परिंदों, चूहों, चमगादड़ों को तो हर वक्त ये डर लगा रहता है कि कहीं से फाल्कन आएगा और इनको उठा कर ले जाएगा। फाल्कन के अटैक करने की रफ्तार 380 किलोमीटर फी घंटा तक होती है। जब ये अपने शिकार पर अटैक करता है तो अगले को संभलने का मौका ही नहीं देता। नंबर 2, ऑस्ट्रिच। दोस्तों, ऑस्ट्रिच दुनिया में पाया जाने वाला सबसे बड़ा परिंदा है। ये ज्यादातर डेजर्ट ग्रासलैंड्स में मिलते हैं। ये दुनिया का सबसे तेज परिंदा भी है। इसकी स्पीड 43 माइल्स पर आवर होती है। ये अपने 150 किलो वजन और 43 माइल्स पर आवर की स्पीड से हमला करता है तो दीवारों तक को क्रैश करके रख देता है। ये इतना खतरनाक परिंदा है कि इसकी एक किक से इंसान की जान चली जाती है। इनकी लंबी और पावरफुल लेग्स ही इनका असल हथियार होती हैं। दोस्तों, ये इतने पावरफुल होते हैं कि ये शेर और चीते से भी बचकर निकल जाते हैं। ये अपनी पावरफुल लेग से इनका मुकाबला करते हैं और इनकी एक किक से अक्सर लायन की भी डेथ हो जाती है।
नंबर 1 कैसोवरी। कैसोवरी दुनिया में पाया जाने वाला सबसे खतरनाक परिंदा है। ऑस्ट्रिच के बाद ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा परिंदा है। इसकी हाइट 5.1 इंच होती है और ये 80 से 75 किलोग्राम तक वजनी होता है। कैसोवरी की टांग्स में 3 उंगलियां होती हैं। ये उंगलियां कम तेजदार चाकू ज्यादा लगते हैं। कैसोवरी के सिर्फ एक अटैक से हड्डियां तक टूट जाती हैं और हत्ता के डेथ भी हो जाती है। ये अक्सर पहले अटैक नहीं करते। अगर इनको डिस्टर्ब किया जाए तो ये अगले बंदे को चीर फाड़ कर रख देते हैं। इनके अटैक की खतरनाक बात यह है कि ये 2 डायरेक्शन से अटैक करने की सलाहियत रखते हैं। ये अक्सर औकात शिकार पर जंप करते हैं और ऊपर चढ़ जाते हैं, फिर इसके बाद डेथ यकीनी हो जाती है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।